ब्लिजर्ड। ब्लिजर्ड का मीनिंग है सवियर स्नो स्टॉर्म विद वायोलेंट विंड, यानी बर्फानी तूफान। जिस वक्त बर्फ के साथ शदीद तेज हवाएं चलें तो उसे ब्लिजर्ड या बर्फानी तूफान कहा जाता है। एग्जाम्पल सेंटेंस है ब्लिजर्ड कैन बी फैटल फॉर माउंटेनियर्स। कोहपीमाओं के लिए बर्फानी तूफान जानलेवा साबित हो सकता है। माउंटेनियर्स यानी कोहपीमा वो लोग जो पहाड़ों पर चढ़ते हैं। फैटल जानलेवा, जिससे आपकी जान चली जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल।